अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, सवाल जवाब के सिलसिले में आप लोगों को खुशामदीद। आज का जो पहला सवाल है वो एक रेगुलर सब्सक्राइबर भी हैं और व्यूअर भी हैं। उनका नाम है सादिया बेग, ये उनकी तरफ से है। उन्होंने ये पूछा है कि अस्सलामुअलैकुम डॉक्टर साहब, काइंडली ये बताएं कि क्या सेम क्लास की जो ड्रग्स हैं वो एक साथ प्रिस्क्राइब कर सकते हैं उन फॉर ट्रीटमेंट ऑफ ब्लड प्रेशर के, जब जैसे 160 ऊपर वाला हो सिस्टोलिक और नीचे वाला 100 हो या नीचे वाला 110 हो। तो उन्होंने आगे मिसाल दी है कि एक फ्रेंड है उनके कि जिनको उनका हमेशा बीपी ज़्यादा रहता था और वो जो दवाई से रेजिस्टेंट हैं, तो डॉक्टर ने उनको दो डिफरेंट जो हैं वो ड्रग्स दी हैं, ARBs कहते हैं एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स को, और वन ऑफ ARB इज़ विद कैल्शियम चैनल ब्लॉकर यानी CCB। आल्सो गेव लो डोज एस्प्रिन टू आई एम वरीड इफ़ दैट इज़ द राइट अप्रोच। एक तो आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आपका सवाल पूछने के लिए। और दूसरी बात ये कि ये सवाल बड़ा अहम है, ये सवाल इंतहाई अहम है क्योंकि हम अक्सर बात करते हैं कि ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ होते हैं, ब्लड प्रेशर की जो दवाइयाँ दी जाती हैं, किसी दौर में हम एक दवाई देते थे, फिर उसकी डोज़ बढ़ाते जाते थे और काफ़ी ज़्यादा डोज़ एक ही दवाई की दे देते थे। लेकिन फिर स्टडीज़ ने साबित किया कि बजाय एक ही जो दवाई देने के और उसकी डोज़ को बढ़ाने के, बेहतर ये है कि जो एक से ज़्यादा दवाइयाँ दें और उनकी कम डोज दें ताकि साइड इफ़ेक्ट कम से कम आए, क्योंकि जब एक ही दवाई ज़्यादा डोज में देंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा आते हैं। तो इस कंसेप्ट को कहते हैं पॉलीफार्मेसी। लेकिन जो आपका सवाल है कि क्या एक ही जो क्लास है उसकी दो दवाइयाँ हमें देनी चाहिए, हमें हरगिज़ नहीं देनी चाहिए, क्योंकि उसके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ज़्यादा आ सकते हैं। क्योंकि जो ARBs होते हैं एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर, जैसे वेलसार्टन है, लोसार्टन है, टेलमिसार्टन है, ये दवाइयां हम उन मरीज़ों को आमतौर पे देते थे कि जिनको जो ACE इनहिबिटर हैं यानी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर हैं, जैसे कैप्टोप्रिल है, लिजेनोप्रिल है, पेरेंडोप्रिल है, उनको या तो उनको मुआफिक ना हो या उनको खांसी शुरू हो जाए, तो उनमें हम देते थे ताकि उसको बंद करते थे और ARBs शुरू कर देते थे। फिर ये भी एक टाइम आया कि ARBs और ACE इनहिबिटर इकट्ठी देना शुरू की गई। हालांकि दोनों का थोड़ा सा फ़र्क है मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन का, लेकिन फिर उनको रोकना पड़ा कि ये अप्रोच ठीक नहीं है। लेकिन जो आपने सवाल किया है इसमें तो ARB एक अलहदा दिया गया है और एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के साथ मिला के दिया गया है, तो ये बहुत गलत अप्रोच है। इससे मरीज़ को फ़ायदे की जगह पे नुकसान होने का डर होता है, क्योंकि जो ARBs होते हैं उनकी वजह से हाइपरकलीमिया होता है, यानी पोटेशियम बढ़ता है हमारे जिस्म में, उनकी वजह से बाज़ गुर्दों की जो ख़राबी है उसके होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और प्रेगनेंसी का आप हमेशा ज़हन में रखें कि सख्ती से मना होता है कि प्रेग्नेंट ख़वातीन को आपने ACE इनहिबिटर या ARBs नहीं देना, जो कि यहाँ पे केस नहीं है, ज़ाहिर है आपने जिक्र नहीं किया। बाकी एस्पिरिन ठीक मिल रही है, लेकिन ये अप्रोच का मैं आपको जवाब दे देता हूँ कि ये अप्रोच गलत है। उनके साथ डिस्कस होनी चाहिए डॉक्टर के साथ। एक ही टाइप क्लास की दो दवाइयाँ देना जो है उससे मरीज़ को फ़ायदा नहीं, नुकसान होता है। आज का जो अगला सवाल है दोस्तों, वो जो है वो LGS एलिवेटर कोरिया पाकिस्तानी नामी जो सब्सक्राइबर हैं उनकी तरफ से है। उन्होंने कहा है कि सलाम डॉक्टर, ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छी वीडियो होती है माशाल्लाह डॉक्टर साहब। मैं यूरिक एसिड की टैबलेट, उन्होंने अगरचे ब्रांड लिखा है लेकिन क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी के हिसाब से मैं ब्रांड तो नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं जेनरिक नेम बता देता हूं कि उन्होंने वो जो ले रहे हैं वो है फुबिक्सोस्टैट 40 मिलीग्राम। आप गूगल पे लिखें फुबिक्सोस्टैट 40 मिलीग्राम और ब्रांड्स इन पाकिस्तान लिख दें तो, और उसको इमेजेस को क्लिक करें तो आपके सामने ये दवाई भी आ जाएगी। लेता हूँ, यूरिक एसिड कंट्रोल नहीं हो पा रहा, हो सके तो कोई अच्छी सी मेडिसिन जो है वो सजेस्ट कर दें। ये भी बहुत अहम सवाल है, ये भी बहुत ज़बरदस्त सवाल है, क्योंकि इस पे स्टडीज़ हुई हैं। पहले हम देते थे एलोप्यूरिनोल की टैबलेट। एलोप्यूरिनोल भी एक जेनरिक नेम है और उसको भी आप लिखेंगे एलोप्यूरिनोल ब्रांड्स इन पाकिस्तान और इमेजेस यानी तस्वीरों को क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो बड़ी मशहूर दवाई आ जाएगी, ब्रांड्स आ जाएंगे जिनका मैं जिक्र ज़ाहिर है यूट्यूब पे नहीं कर सकता। तो एलोप्यूरिनोल हम देते थे तो लेकिन फिर आई फुबिक्सोस्टैट। जब ये आई तो हमने वो प्रेस्क्राइब करना शुरू किया गया। फिर हुई नई स्टडीज़ इन दोनों के मुकाबले की, तो पता ये चला कि जो पुरानी दवाई थी यानी जिसको कहते हैं ओल्ड इज़ गोल्ड, तो वो ही ठीक है, वो ही देनी चाहिए, वो ज़्यादा सेफ़ है। तो फिर दोबारा अब हम जो है एलोप्यूरिनोल देते हैं। यही मैं आपको भी सजेस्ट करूंगा कि आप अपने डॉक्टर से मशवरा कर लें कि ये आपके लिए शायद ज़्यादा मुवाफिक हो। तो एलोप्यूरिनोल का तरीका ये होता है कि होती है पाकिस्तान में 300 मिलीग्राम की टैबलेट ज़्यादा मिलती है, लेकिन आप 100 मिलीग्राम रोज़ाना से शुरू करें। उसके बाद अपने डॉक्टर के मशवरे से ज़ाहिर आपने शुरू करनी है, सिर्फ मेरे कहने पर हरगिज़ नहीं शुरू करनी। और उसको फिर
महीने 2 महीने 3 महीने के बाद अगर जो भी डॉक्टर आपका ये चेक करवाएगा दोबारा यूरिक एसिड का लेवल, तो फिर वो उसको बढ़ा सकते हैं डोज को। फिबुक्सोस्टैट जो है वो उसके ऊपर अब हम प्रेफर करते हैं, तरजीह देते हैं एलोप्यूरिनोल को। और आपने अपने जो खाने हैं उसका बड़ा ख्याल रखना है, कौन से वो खाने हैं जो आपको नहीं खाने चाहिए। बड़ा गोश्त जो होता है, और जैसे कि हम दुम्बा है, बकरा है, गाय का गोश्त है, ये खाते हैं तो इनकी वजह से यूरिक एसिड ज़्यादा बढ़ता है। फिर जो कलेजी वगैरह हम खाते हैं, कलेजी जो खाते हैं उसकी वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ता है। इसी तरह से मछलियाँ बहुत सारी हैं कि जिनके खाने की वजह से यूरिक एसिड बढ़ता है। या जो मीठे पानी की जो हम बोतलें पीते हैं, ये सोडा वगैरह या इस टाइप की बहुत ज़्यादा, यानी मीठी शरबत पीने से भी आपका यूरिक एसिड बढ़ता है। तो एक ये आपने ख्याल रखना है। और जो मैंने टैबलेट का बताया कि अगर आप वो टैबलेट अपने डॉक्टर के मशवरे से लेते हैं तो ये आपका मसला हल हो जाएगा। बाकी आपका बहुत शुक्रिया आपका अप्रिशिएट करने के लिए, ये इंशाल्लाह काम जारी रहेगा। आज का जो आखिरी सवाल है दोस्तों, वो सवाल जो है वो पूछा गया है महविश खान की तरफ से। ये भी बड़ा अच्छा सवाल है। सर मुझे 12 दिन से मसला है, फीवर हुआ है और चेस्ट फीवर हुआ था इनको, अब चेस्ट में इन्फेक्शन हो गया है, बलगम नहीं निकल पा रही, बहुत इरिटेशन होती है, डिप्रेशन में जा चुकी हूँ, प्लीज़ हेल्प मी। महविश सवाल बहुत अच्छा है आपका। और मैं आप दोस्तों को एक बात कहूँगा कि ये अक्सर लोगों को एक प्रॉब्लम होता है कि जो ही मौसम तब्दील होता है तो उनको ऐसी अलामात आती हैं कि उनको बुखार शुरू हो जाता है। फिर उनको मुख्तलिफ अलामात हैं जिसमें खांसी वगैरह है, जैसे इन्होंने जिक्र किया कि बलगम आता है। खांसी 2 किस्म की होती है, एक होती है प्रोडक्टिव के जो बलगम के साथ आती है, और एक होती है नॉन प्रोडक्टिव जो बलगम के बगैर आती है। अब मसला क्या है, सबसे अहम बात आपने 2-3 चीज़ों का फ़र्क को समझना है कि जैसे ही सीज़न चेंज होता है तो वायरल इन्फेक्शन आती है, नए वायरसेस आते हैं, तो वो वायरसेस आपको बुखार करवाते हैं, आपको खांसी होती है, आपको जिस्म में दर्द होता है, थकावट होती है, वो 5 से 7 दिन चलता है मसला। वायरस के लिए आमतौर पे हमें एंटीबायोटिक नहीं लेनी होती। हम क्या करते हैं कि सिर्फ पैरासीटामोल देते हैं, पानी देते हैं, मरीज़ को कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, रेस्ट करें, अपनी थोड़ा सा डाइट अपनी बेहतर रखें, घर के खाने खाएं, तो उसी से 5 से 7 दिन में लोग निकल आते हैं। आमतौर पर एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अगर बिल्कुल ही 24 से 48 घंटे में रिस्पॉन्स ना आए तो चांसेस यही होते हैं कि ये अब वो बैक्टीरियल हो सकती है। बाज़ मुल्कों में तो वो गले का टेस्ट कर लेते हैं एक वो स्ट्रिप की मदद से, वरना बहुत ज़्यादा मसला हो तो हम ब्लड कल्चर भी करवाते हैं। लेकिन ना भी करवाएं तो डॉक्टर असेस करते हैं, फिर एक मुनासिब सी एंटीबायोटिक जो आपके गले और जो आपकी जो चेस्ट की इन्फेक्शन है उसको कंट्रोल कर सकती हो तो वो दे दी जाती है 3 से 5 दिन के लिए आपकी हालत को देखते हुए। बड़ी मशहूर उसमें है, जैसे हम जो है वो लिवोफ्लॉक्सासिन के अब जेनरिक नेम है सारे, इनमें से कोई आपका डॉक्टर आपको देगा। क्लैरिथ्रोमाइसिन है, एजिथ्रोमाइसिन है, और इसी तरह से अमोक्सिसिलिन मुख्तलिफ पाकिस्तान में ब्रांड्स आते हैं वो दे सकते हैं। इसी तरह से सेफ्यूरोक्साइम है, ये सेफ्लोस्पोरिन की ये दवाई है, वो दी जा सकती है। और भी बहुत सारी, ये खसूसी तौर पे आपकी चेस्ट को और आपके गले के लिए जो इन्फेक्शन होती है उसके लिए होती है, चाहे वो वायरल हो चाहे वो बैक्टीरियल हो। वो 2 से 3 हफ्ते आपको ये जो खांसी है या जो इस तरह के मसाइल हैं वो चलते रहते हैं। लेकिन एक जो अहम बात है आपने समझनी है, बाज़ का लोगों को सिर्फ एलर्जी की वजह से होता है। जैसे सीज़न चेंज होता है तो हमारी जो आबो हवा है उसके अंदर कुछ ज़रात तब्दील हो जाते हैं, कुछ पोलन्स आ जाते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ आती हैं। तो ऐसे लोगों को भी बलगम आता रहता है, खांसी रहती है, हल्का फुल्का बुखार होता है, लेकिन वो इनको तंग करता है 2 से 3 महीने के लिए। तो इस तरह के लोगों को चाहिए कि वो अपने डॉक्टर से मशवरा करें। और जो एलर्जी की दवाई है, एंटी एलर्जी मेडिसिन होती है जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की हैं कि जैसे सेट्रिजीन है, जेनरिक नेम है, लोरेटाडीन है, और इसी तरह से मोंटील्यूकास नामी जेनरिक दवाई होती है जो मुख्तलिफ ब्रांड्स के साथ आती है, तो डॉक्टर आपको वो देता है। फिर मैदे की वजह से बाज़ लोगों को ये मसला होता है खांसी का, तो वो मैदे की जो दवाई होती है जिसमें प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है वो दे सकते हैं। तो ये आप डिप्रेशन में बिल्कुल ना जाए, ये चीज़ें तंग करती हैं, इंसान परेशान होता है, लेकिन ये काबिल इलाज हैं, यानी ये हल हो सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। मैं अक्सर लोगों को कहता हूं कि अगर आपको चाहते हैं कि मैं आपको ब्रांड्स वगैरह बताऊं, आपको सही गाइड करूं, तो आप मेरा जो व्हाट्सएप नंबर तकरीबन सब लोगों के पास है, तो मुझे टेक्स्ट मैसेज करें या वॉइस मैसेज करें। मैं मुमकिन हद तक कोशिश करूंगा आप लोगों को हेल्प करने की जब मैं फारिग होता हूं। तो लेकिन अगर नहीं तो अपने करीब तरीन डॉक्टर से ज़रूर बात करें, उनसे रब्ता करें, वो आपके लिए हाजिर होते हैं, ज़ाहिर है आपकी हेल्प करेंगे। वो डिप्रेशन में मत जाएँ और इन मसाइल को समझें, इन प्रॉब्लम्स को समझें, ये हल होने वाले मसले हैं। दोस्तों सवाल ज़रूर पूछें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, कोई भी वीडियो अगर अच्छी लगती हो तो ज़रूर लोगों से शेयर कर दीजिए करें। इसके अलावा मेरे जो 2 दूसरे चैनल हैं,
जैसे दिल वाला जो है वो डॉक्टर अफजल कार्डियोलॉजी ऑफिशियल है, या मेन चैनल जो है डॉक्टर अफजल क्रिटिकल केयर मेडिसिन है, तो प्लीज़ उसको भी विज़िट करें और सब्सक्राइब करें। आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपको और आपकी फैमिली को हर किस्म की जो बुराई, बीमारी और आजमाइश से महफूज रखें।